हम समझेंगे कि खर्राटे क्यों आते हैं। जब हमारे गले की नसें ढीली हो जाती हैं या फिर नाक की नसें ढीली हो जाती हैं या फिर किसी का नाक टेढ़ा होता है तो ऑक्सीजन ढंग का सप्लाई नहीं हो पाता है, तो वो जाके कोमल भाग से टकराता है ऑक्सीजन, तो वहां से साउंड क्रिएट होता है। या फिर जो व्यक्ति बहुत ज्यादा दवाई यूज करते हैं तो उनके भी गले की नसें ढीली पड़ जाती हैं, तो उनको भी खर्राटे आते हैं। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं कि गले का एक्सरसाइज कर सकते हैं, उसके अलावा भगासन कर सकते हैं। एक हद तक ये चीजें सॉल्व आउट हो जाएंगी। धन्यवाद।